यहाँ पर तैयार करेंगे चॉकलेट चिप्स कुकी। ये चॉकलेट चिप्स कुकीज़ होममेड होगी और बहुत ही आसान तरीके से हम आपको सारा प्रोसेस सिखाएंगे। तो आइए इसके अज्जा पर एक नज़र डालते हैं। चॉकलेट चिप्स कुकी बनाने के लिए हमने यहाँ लिया है मैदा 1.5 कप। हाफ कप हमने लिए है यहाँ पर नॉर्मल शुगर और यहाँ पैक्ड हाफ कप ब्राउन शुगर लिए है। याद रखिएगा इसे पैक्ड ही लेना है। 1 कप चॉकलेट चिप्स है यहाँ। हाफ कप हमने यहाँ पर मेल्टेड बटर लिया है। अगर अनसॉल्टेड हो तो इसमें थोड़ा सा नमक आप शामिल कर सकते हैं। यहाँ पर एक बात का ख्याल रखिए कि कोई भी चीज़ जो है इसमें गर्म नहीं होनी चाहिए। इसे आप मेल्ट करें लेकिन फिर इस पे रूम टेम्परेचर पे ले आइए। एक अंडा लिया है। यहाँ हमने लिया है हाफ टी स्पून बेकिंग सोडा और 1/4 टीस्पून यहाँ हमने बेकिंग पाउडर लिया है और इसमें जाएगा 1 टीस्पून वैनिला एसेंस। अब हम जो है इसकी मिक्सिंग शुरू करते हैं। बस देखिए, सबसे पहले एक मिक्सिंग बॉल में जो है शुगर डालेंगे और यहाँ ये ब्राउन शुगर भी डाल देंगे। अब इसमें हम मेल्टेड बटर थोड़ा थोड़ा डालेंगे और इसको बीट करेंगे, इलेक्ट्रिकल बीट। लिया है, मिक्स कर लिया है। इसको ओवर मिक्सिंग नहीं करनी है और आप जो है हम इसमें एग शामिल कर रहे हैं। 1 टीस्पून वैनिला एसेंस जाएगा। देखिए, हम अभी इसे दोबारा से बीट करेंगे और तब तक करेंगे जब तक ये फ्लफी ना हो जाए। देखिए, ये फ्लफी हो गया है। एक अलग बॉल हमने ले लिया है और इसमें हम जो है ड्राई इंग्रेडिएंट्स को सब मिलाएंगे। साथ में बेकिंग सोडा और बेकिंग पाउडर को मिला रहे हैं। अब हम दोनों इंग्रेडिएंट्स को मिला रहे हैं। ये वेट इंग्रेडिएंट्स में हम जो है ये ड्राई इंग्रेडिएंट्स मिला रहे हैं। कट एंड फोल्ड वाले एक्शन में मिलाएंगे इसको हम, और ओवर मिक्सिंग नहीं करनी है। बस देखिए, यहाँ पर जो है हम चॉकलेट चिप्स मिला रहे हैं इसमें। ये हमने अमेज़ॉन से मंगाए हैं और इसका भी हम लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रहे हैं ताकि आपको मंगाने में आसानी हो जाए। अवन को हमने 190 डिग्री सेल्सियस पे प्रीहीट करने के लिए रख दिया है 15 मिनट। व्यूअर्स देखिए, अब हम जो है इस कुकीज़ की को शेप दे रहे हैं। जितनी बड़ी साइज़ आपको चाहिए आप लीजिए। हम एक लेमन साइज़ ले रहे हैं। इसको इसी तरीके से एक गोला सा बना के रख दीजिए। ये खुद ही ओवन में अपना शेप ले लेगी। देखिए, यहाँ ग्रीस्ड हमने ये ओवन की ट्रे रख दी है और इसमें हम ये रख रहे हैं कुकी को। इसका डो जो है ये थोड़ा स्टिकी होता है, तो इस पर घबराइए मत, ये इसी तरीके से होता है। इसको डिस्टेंस पे रखिएगा अच्छे खासे, ताकि ये जब फैलेगी ओवन में तो एक दूसरे से जो है ओवरलैप ना हो जाए। व्यूअर्स देखिए, हमने इसको ट्रे में ट्रांसफ़र कर दिया है और अब ये जाने के लिए तैयार है बिल्कुल ओवन में। इसे हम ओवन में बेक करेंगे 8 to 10 मिनट्स। व्यूअर्स, ये 10 मिनट के बाद में अगर आप इसको ओवन से निकालेंगे तो वो अंडर कुक आपको लगेगी, लेकिन इसको दोबारा से फिर बेक नहीं करना है। इसे आप बाहर रख दीजिए जाली पे। ये ठंडी होने के बाद में अंदर जो है बिल्कुल तैयार निकलेगी। वरना अगर आप इसको दोबारा से ओवन में रख देंगे बेक करने के लिए तो बहुत हार्ड हो जाएगी। और ये बहुत अच्छा एक सीक्रेट है सॉफ्ट कुकीज़ बनाने का। आप इसको बिल्कुल ध्यान में रखिए कि ये अंडर कुक्ड अगर है तो इसका हरगिज़ भी जो है आप इसको ओवन में नहीं रखेंगे। इसे आप जाली पे रख दीजिए, ये खुद ही अंदर से जो है पक जाएगी। देखिए, 10 मिनट हो गए हैं। हमने ये जो है ओवन से ट्रे निकाल ली है और देखिए ये अंडर कुक्ड जो है कुकीज़ है यहाँ पर। इसे हम रख रहे हैं रैक पे। अभी देखिए ये अंडर कुक्ड है, यानी ये देखिए थोड़ा सा नरम है। अब ये बिल्कुल सही हो जाएगी। देखिए व्यूअर्स, ये हमने यहाँ डिश आउट कर लिए हैं और ये बहुत ही ज़्यादा अच्छी तरीके से बन गए हैं। देखिए नीचे से बिल्कुल ये सुर्ख हो गए हैं, ऊपर से देखिए इसकी शक्ल। और ये अब गर्म थे, अब ठंडे भी हो गए हैं और बहुत अच्छे तरीके से पक गए हैं। मैं इसको आपको तोड़ के दिखाती हूँ। देखिए ये कुकीज़ बहुत ही लाजवाब बनी है। ये बहुत अच्छी खुशबू भी आ रही है इसमें से। इसे बनाइए अपने बच्चों के लिए टी टाइम में और इससे लुत्फ़अंदोज़ होइए। बेकिंग का ये प्रोसेस आपको पसंद आया होगा और ये रेसिपी आपको पसंद आई है तो हमें दुआओं में याद रखिए।
हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबाइए। अपना बहुत ख्याल रखिए। अस्सलाम वालेकुम।